हेलो गाइज एवरीवन, ये वीवो का है Y20T है। बहुत फ़ोन अच्छा आता है ये फ़ोन। उसके अंदर स्नैपड्रैगन 680 का प्रोसेसर आता है और लुक में कितना शानदार है। पीछे की कितनी लाइटिंग के अनुसार उसकी डिज़ाइन बदल रही है। और 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर आता है, 5000 mAh की बैटरी आती है और बहुत चीज़ अच्छी है जो माइनर से। और देखा जाए तो प्राइस में भी बहुत अच्छा है, 14,500-15,000 की रेंज में आता है और अच्छी प्राइस के अंदर अच्छा फ़ोन है। आपको किसी को चाहिए तो एक बार ज़रूर बताना, आपको मिल जाएगा अच्छे से अच्छे रेट के अंदर। वीवो का Y21T आता है, स्नैपड्रैगन 680 का इसके अंदर प्रोसेसर आता है। बट फ़ोन लुक के अंदर भी बहुत अच्छा है, डिज़ाइन के अंदर भी। थैंक यू सो मच।